यहाँ पे जैसमे जिले के अंदर जो भूजल मिलता है नॉर्मली कन्फाइंड कंडीशन में मिलता है कन्फाइंड कंडीशन जो इम्प्रीवियस लेयर होती है ऐसी चट्टान जिनमें पानी नहीं मिलता है उसके नीचे पानी की बड़ी मात्रा में जो एक्यूफर होता है वो दबा हुआ रहता है जैसे इन लोगों ने यहाँ पे ड्रिलिंग के दौरान उस एक्यूफर को टच किया ऊपर वाली कन्फाइंड कंडीशन को तोड़ करके तो पानी प्रेशर के साथ ऊपर बहने लग गया दो दिन तक ये स्थिति रही थी लेकिन आज वो स्टेटिक जो वाटर लेवल जो यहाँ का था उसको मेंटेन करने होने की वजह से यहाँ के पानी की आवक रुक गई है और फिलहाल यहाँ पे ऐसी कोई गतिविधि भी नहीं हो रही है जैसे लगता हो कि पानी और अब कई दिनों तक चलेगा लेकिन प्राकृतिक रूप से ये भी संभावना आ है कि कोई और किसी तरह का हो नहीं कोई कैविटी नहीं मिल जाए तो आमदन यहाँ से दूर रहे तो वो बहुत बड़ी आवश्यकता है कल दिन भर ये पानी का भाव चलता रहा रात को करीब साढ़े दस बजे ऑटोमेटिक प्रकृति से ही धीरे धीरे पानी बंद हो गया लगभग चालीस घंटे एक साथ एक ही रूप के अंदर पानी ये बहता रहा जो पानी का जो कलर है और ये जो, जो मिट्टी की परत है इससे ये लगता है कि इसमें नीचे कोई न कोई ऐसी कोई खनिज संपदा है उसकी वजह से ये इस प्रकार से है और ये जो रेत है जो इसके साथ निकली है उसका भी कलर उस हिसाब से है कि इसमें कुछ और भी कोई खनिज सम्पदा हो सकती है मैं ट्यूबवेल के काम चालू किया था और मेरी ट्यूबवेल सात सौ पैंतीस फुट तक लगभग हो गई थी और उसके बाद में रोड़े वापस निकाल रहे थे रोड़े वापस निकालते समय पूरी रोड़े निकाल दी सात रोड़े बाकी रही उस टाइम अचानक ही कोई विस्फोट हुआ और पानी सलांगे देने लगे ऊपर और वो पानी कम से कम पचास साठ फुट होने लगा उसके बाद में चौड़ा सा गड्ढा बन गया और पानी उछालने देने लगा फिर हमने तो हमारी कूद के जान बचाई सबको एक दूर लिए कि भाई आप ये सब दूर हो जाओ तो जान बच जाएगी सब कुछ बढ़िया होगा फिर ये मशीन है पूरी अंदर चली गई मशीन पूरी अंदर ख़त्म हो चुकी है और फसल बत्तीसवी का थी वो खत्म हो गई और फसल की जो खुड़ाक लाई यूरिया डी वगैरह जेल वगैरह वो सब पानी के अंदर गल गल घुल करके अंदर चली गई और पाइप हारे थे वो सब इस मिट्टी में दब गए और मिट्टी से ये जो भू विभाग रही वगैरह कह कि मिट्टी से पूरी जमीन भी हो गई खराब તો જેસલમેરના મોહનગઢમાં આ ઘટના બની છે બોરવેલનું કામ ચાલતું હતું અને ત્યારબાદ અચાનક પાણીનો પ્રવાહ જબરદસ્ત જોવા મળ્યો બે દિવસ સુધી આ પ્રવાહ વહ્યો અને ત્યારબાદ આ પ્રવાહ બંધ થયો છે પાણીની સરવાણી ફૂટી એ સમયના દ્રશ્યો ક્રેન પર તણાતી હોય એવા દ્રશ્યો જોવા મળ્યા અનેક દાવાઓ થઈ રહ્યા છે અનેક તર્ક વિતર્કો થઈ રહ્યા છે સરસ્વતી નદી જે પહેલાં વહેતી હતી એ પુનર્જીવિત થઈ હોવાની પણ વાયકા થઈ રહી છે